हेलो दोस्तों, बर्ड्स का ब्रीडिंग सीजन शुरू होने वाला है। क्या आपने उनके घर की तैयारी शुरू कर दी है? अगर नहीं तो आइए आज मिलकर उनकी मटकी और ब्रीडिंग बॉक्स को अच्छी तरह साफ करते हैं ताकि हमारे बर्ड्स और उनके आने वाले बच्चे पूरी तरह सुरक्षित और स्वस्थ रहें। सबसे पहले मटकी या ब्रीडिंग बॉक्स के अंदर रखा पुराना नेस्टिंग मटेरियल पूरी तरह निकाल दें। इसके बाद किसी पुराने चाकू या ब्रश की मदद से अंदर जमी हुई सारी गंदगी और परत को अच्छी तरह साफ कर लें। अब सफाई की बारी है। आप गुनगुने पानी और विनेगर के घोल से मटकी या ब्रीडिंग बॉक्स को साफ कर सकते हैं। अगर आप बेहतर डिसइंफेक्शन चाहते हैं तो कंपनी द्वारा बताए गए अनुपात में विरकॉन एस का घोल बनाकर भी सफाई कर सकते हैं। आपको जो तरीका सुविधाजनक लगे और उपयुक्त लगे उसका इस्तेमाल करें। ध्यान रखें, अगर आपका ब्रीडिंग बॉक्स लकड़ी का है तो उसे पानी में बिल्कुल ना भिगोएं, सिर्फ हल्के गीले कपड़े से अच्छी तरह पोंछें। सफाई के बाद अब बारी है मटकियों को सुखाने की। मैं अपने सेटअप में इस तरह की गैस फ्लेम का इस्तेमाल करती हूँ। इससे मटकी जल्दी सूख जाती है और गर्मी की वजह से सफाई में भी अतिरिक्त मदद मिलती है। इसके अलावा आप चाहे तो मटकी या बॉक्स को 1 से 2 दिन अच्छी धूप में पूरी तरह सुखा सकते हैं। जब यह पूरी तरह सूख जाए तभी इसे बर्ड्स के लिए इस्तेमाल करें। बस अब आपकी मटकी और ब्रीडिंग बॉक्स नए मेहमानों के स्वागत के लिए पूरी तरह तैयार हैं। ऐसे ही बर्ड्स की देखभाल से जुड़ी उपयोगी जानकारी के लिए एक्सोटिक बर्ड्स उरई को फॉलो करें।